इसे कहते हैं रोटी चावल। कैसा है ज़बरदस्त। और बेचारा नहीं चल रहा। और वो देखो वहाँ पे नासी, वो जो मामा किंग है उसकी दाल अच्छी है। Just call the number, she didn't answer. He gave me the number. So I asked what's happening there. They said, so he said this place, early morning right, open. Only morning. Early morning open lah. Okay. Last person to leave 7 o'clock evening. Oh. Last person to अच्छा, leave. ये follow हो गया है। हाँ। 7 o'clock evening. Okay. आए हैं हस्बैंड किसी और के, उनसे मिलने के लिए। तो बस मैं गाड़ी में ही बैठी हूँ। मैंने कहा मैं नहीं उतरना, क्योंकि इससे पहले भी हम एक और जगह गए थे तो वहाँ पे काफ़ी देर बैठे तो थक गई थी। तो बस ये इस जगह में मैं खड़ी हूँ। ये थोड़ी सी घास फूस लगी हुई है, थोड़ा एरिया भी ऐसा डर्टी सा हुआ हुआ है। और सामने बिल्डिंगें देखो कितनी प्यारी लग रही हैं, फ्लैट्स बने हुए हैं ये। और वो सामने जो देख रहे हैं लगता है ये कोई ऐसा हिंदू का नहीं होता कोई टेंपल, ऐसे यहाँ ये बना हुआ है, थोड़ा थोड़ा ज़्यादा है। और इस गली के साथ ही यहाँ पर देखें शॉप बंद है, और बाकी ये देखें वो देखें शोरूम है। ज़रा एक करीब चलते हैं अभी। ये येलो कार, ग्रीन कार सामने देखें, स्पोर्ट्स कार लग रही है मुझे। और ये जीप है, अरे बाइक्स भी हैं शायद। हाँ, और ये जीप से ज़्यादा जीप से खड़ी है, स्पोर्ट्स है, जीप है। अच्छा, इसके साथ ये रोड है और वो रहा ये रेस्टोरेंट जहाँ पे हस्बैंड आए हैं। कंधार है ये, नासी कंधार। मलेशिया में नासी कंधार बहुत मशहूर है, चाहे मामा मुस्लिम का हो या वो इंडियन का हो। और ये रही गाड़ी। मौसम बहुत प्यारा लग रहा है, लगता है बारिश होने वाली है। दुआओं में याद रखें। नेक्स्ट व्लॉग में मिलती हूँ। ओके, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।